Hello and welcome to my channel where I try to give you useful information in a precise manner. And today we're going to talk about a topic which is kind of the most asked topic. I get a lot of questions from a lot of people and they ask me questions how to come to Finland, how to study to Finland. And once they're here, then what to do, how to complete their studies. So basically, I cannot give you all the information myself. So I get some external help today. I'm going to introduce my guest today so you can see whom I'm going to ask questions. But before we go, I need to make one disclaimer. Mostly I get questions from Southeast Asian students, people from India, from Pakistan, Bangladesh, Nepal, and other clusters. So just to make easy for them, we're gonna use our language, means we're gonna speak Urdu or Hindi and some Hindustani language so you can understand, because the rules are written in a lot of places, but people don't read from there. So we're gonna cover a lot of topics in this kind of interview or podcast, or doesn't matter what you're going to call it, and then we'll break it down and upload small videos for your help and for the other people who don't understand South Asian languages, so they can read the subtitles. I'm going to put subtitles in English. So without further ado, let's dive in. So today I'm very honored to have one of our very own professors who actually hails from Sialkot, Pakistan. He is a professor of finance in one of the top-notch universities in Finland. And he is here to answer the practicalities, what kind of problems students face when they arrive in Finland, when they start studies, what to do, what not to do, how to carry on, how to make your plan, etc., etc. So there are a lot of things. So now I'm going to hand it over to your guest, to you, Professor Ahmed Shiraz. How are you, sir? Kaise hain aap? Thank you very much, Umar, for this nice introduction. You're welcome, sir. It was nice to see you here today. Yes, and again. I'm glad to participate in this kind of like podcast. Okay, now we should switch to Urdu. So abhi aaj ka jo hai sara podcast wo hum Urdu mein hi karenge. Exactly. थोड़ा सा सर इस पे मैं बताना चाहता हूँ सब लोगों को कि हम ये पॉडकास्ट कर क्यों रहे हैं, इसकी वजह क्या है. मैं अगर ऐड कर दूं, मेरा छोटा सा YouTube चैनल है, वो आपने शायद देखा होगा, आपने गाइड भी किया मुझे, उसमें बहुत सारे लोगों को गाइडेंस मिलती है उसमें, और वो मुझे अच्छा लगता है जब लोग आके मुझे बताते हैं कि जी हम फिनलैंड आए हैं, हमने आपकी वीडियो देखी थी और उससे हमें काफ़ी रहनुमाई मिली. तो मेरी कोशिश होती है कि और कोई अच्छा काम किया जाए जिससे किसी का कोई भला हो जाए. उसमें कुछ क्वेश्चंस आते हैं कि जी हम फिनलैंड भी आ गए, उसके बाद यहाँ पे जी कैसे होती हैं स्टडीज, क्योंकि जहाँ से वो आते हैं और यहाँ बहुत फ़र्क है कल्चर का और उस तरह की चीज़ें. तो आज हमने वो सारी बातें करनी है जिसमें हम स्टूडेंट को ये समझा सकें कि आप यहाँ आ गए हैं तो अब आपने अपनी लाइफ को कैसे लेके चलना है, क्या चीज़ कहनी है, और जो चीज़ कहनी है वो करनी भी है. और ये आपका अपना मुल्क नहीं है कि यहाँ चले कोई बात नहीं, जो हो गया हो गया. तो इस तरह की चीज़ें हैं. तो आपने कुछ स्ट्रक्चर मुझे बताया था, आपने बनाया हुआ है जिस तरह से आज हम इसको लेके चलेंगे. तो सबसे पहले जरा ब्रीफ कर दें कि यूनिवर्सिटीज़ का स्ट्रक्चर क्या है यहाँ पे. जी बिल्कुल, ज़्यादातर जो इन्फॉर्मेशन जो यूनिवर्सिटीज़ के बारे में है वो तो हमें स्टडी इन फिनलैंड पोर्टल पे मिल जाती है. ओके. तो अगर मुझे गलती नहीं लग रही तो 29 यूनिवर्सिटीज़ हैं यहाँ पे टोटल, जिसमें रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ भी हैं. okay. और यूनिवर्सिटीज़ ऑफ अप्लाइड साइंसेज भी हैं. ओके. तो सबसे पहली बात तो यह है कि बहुत सारे लोगों को इसमें कन्फ्यूजन होती है कि रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ और अप्लाइड साइंस यूनिवर्सिटीज़ में फ़र्क क्या है. तो आप क्लियर कर दें, फ़र्क बता दें क्या फ़र्क है. जी, रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो यहाँ पे जो यूनिवर्सिटीज़ ऑफ और इंस्टीट्यूशंस ऑफ हायर एजुकेशन जो कहलाती हैं वो रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ ही होती हैं. ओके. वहाँ पे जो एजुकेशन होती है वो रिसर्च बेस्ड एजुकेशन होती है. okay. वहाँ पे वो MSc जो भी करवाते हैं या BSc करवाते हैं वो रिसर्च बेस्ड डिग्रीज होती हैं. जो यूनिवर्सिटीज़ ऑफ अप्लाइड साइंसेज हैं वो ज़्यादातर पॉलीटेक्निक्स टाइप यूनिवर्सिटीज़ होती हैं. वो आपको ऑलमोस्ट वही डिग्रीज, नाम तो शायद सेम होंगे, लेकिन वहाँ पे जो डिग्रीज होती हैं वहाँ पे रिसर्च फोकस नहीं होता, वहाँ पे प्रैक्टिकल ज्यादा फोकस होता है. प्रैक्टिकल ज्यादा होता है. हाँ, जैसे आपने अगर कोई इंजीनियरिंग करनी है या इंजीनियरिंग में डिग्री है या बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में करनी है, BBA है, MBA है, वो सारी डिग्रीज वो ऐसी होती हैं जिसमें ज्यादा फोकस होता है, वो ओरिएंटेशन प्रैक्टिकल साइड पर ज्यादा होती है. तो आप किसको प्रेफर करते हैं ज्यादा, रेगुलर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहिए या अप्लाइड साइंसेज यूनिवर्सिटी में, क्योंकि ज्यादा सीखने को तो मेरे ख्याल अप्लाइड साइंस में मिलता होगा. जी, जो ज्यादा प्रैक्टिकल नॉलेज है वो ज्यादा आपको उसमें मिलता है, लेकिन उसमें अब जो ज्यादा जो लेवल ऑफ एजुकेशन है वो रेगुलर यूनिवर्सिटीज में थोड़ा हाई होता है. क्योंकि यहाँ पे जो है जो यूनिवर्सिटीज के जो जनरली जो रिकग्निशन में आती हैं तो रेगुलर यूनिवर्सिटीज टॉप पे आती हैं, फिर उसके बाद यूनिवर्सिटीज ऑफ अप्लाइड साइंसेज आती हैं. okay. तो जब आप डिग्रीज के लेने के बाद जब आप मार्केट में जाते हैं तो आपकी जो यूनिवर्सिटी जिस यूनिवर्सिटी से आपने डिग्री की होती है
उसी की ऊपर आपको प्रेफरेंस में रखते प्रेफरेंस रखते हैं। तो वहां पे आप कह रहे हैं कि जो रेगुलर यूनिवर्सिटी रेगुलर यूनिवर्सिटीज हैं, क्योंकि रेगुलर यूनिवर्सिटीज में दाखिला लेना थोड़ा मुश्किल है। ओके, यूनिवर्सिटी ऑफ अप्लाइड साइंसेज में आसान, मुकाबला सख्त होता है, मुकाबला ज्यादा, मेरिट ज्यादा हाई होता है। ओके, सही है। तो ये आपको समझ आ गई होगी कि रेगुलर यूनिवर्सिटी क्या होती है और अप्लाइड साइंस यूनिवर्सिटी क्या होती है, तो ये कन्फ्यूजन तो कम से कम दूर होगी। थैंक यू सर, एक बात तो होगी। आगे चलते हैं, जहां तक मुझे पता है, अगर कर दीजिएगा कोई 500 प्रोग्राम बन जाते हैं डिफरेंट डिफरेंट बैचलर्स मास्टर्स मिला के इंग्लिश लैंग्वेज में जो पढ़ाए जाते हैं फिनलैंड में, अगर हम देखे जाएं जितने कोर्सेज हैं सारा कुछ जी। तो उनकी इन्फॉर्मेशन आपको रिस्पेक्टिव यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से मिल सकती है। हमारा मकसद वो देना नहीं है इस वक्त, हमारा मकसद ये है कि दो बड़े इनटेक्स होते हैं, आपको पता है, एक ऑटम का होता है और एक नॉर्मल जो स्प्रिंग जिसे हम कहते हैं उसमें होता है, उसमें ज्वाइंट एप्लीकेशन होती है, इंडिविजुअल एप्लीकेशन भी होती है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मेरे चैनल पे दूसरी जगह से मिल सकती है, लेकिन हमारा ज्यादा फोकस है कि जब आपकी स्टडीज स्टार्ट हो गई, आपको रेजिडेंट परमिट भी मिल गया, वीजा भी लगवा लिया आपने जैसे तैसे करके इधर उधर से, आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कह रहा हूं, और अब आप आ गए हैं फिनलैंड में। अच्छा जी, अब आपने क्या करना है? आप इस तरह से लें सर कि मैं एक स्टूडेंट हूं और मैं इंडिया से आया हूं, पाकिस्तान से आया हूं, बांग्लादेश से आया हूं, मैं पहुंच गया हूं फिनलैंड में, मैंने अपना सामान भी रख दिया है, मैंने पीछे भी बता दिया कि जी मैं आ गया हूं, आज मेरा पहला दिन यूनिवर्सिटी में, सबसे पहला काम मुझे क्या करना है यूनिवर्सिटी जाके? सही है, चलो यूनिवर्सिटी तक अगर आपने पहुंचा दिया जी, तो जी। इसका मतलब है कि आपने वो ट्यूटरिंग वगैरह सारा वो आपने ऑलरेडी शायद किसी वीडियो में बताया होगा ट्यूटरिंग का पूरा सिस्टम कैसा होता है, क्योंकि आपका बेसिकली जो आपको जैसे ही आपको एडमिशन होता है आप एक्सेप्ट करते हैं तो आपको एक ट्यूटर साइन हो जाता है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, और वही आपको फिर गाइड भी करता है ऐसी चीजों पे, वो आपको यहाँ पे आपने कहाँ रहना है आके वो आपको सारा अरेंजमेंट वो करेगा। वो एक है, वो मेरी एक प्लेलिस्ट है अराइविंग इन फिनलैंड के नाम से। ओके, क्या आप जब आते हैं तो कैसे होता है उसमें वो एक्सप्लेन किया हुआ मैंने। हाँ, वो बड़ा ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें होती है, नए स्टूडेंट्स को अमूमन ये चीजें कुछ को पता नहीं होता, तो वो उनको काफी फिर चीज को चाबी कहाँ से लेनी है, मेरा घर किधर है, स्टेशन से कैसे आऊंगा यूनिवर्सिटी में या एयरपोर्ट से कैसे पहुंचूंगा यूनिवर्सिटी तक, तो इन सारे सवालों को जो आप एक बंदा देता है जिसको यूनिवर्सिटी असाइन करती है उसे हम ट्यूटर कहते हैं। एंड माइंड इट, ट्यूटर कोई एहसान नहीं कर रहा होता आपके ऊपर, उसको इसके पैसे मिलते हैं। एक जो ट्यूटर होता है वो एक सीनियर स्टूडेंट होता है या रिसर्चर होता है, उसको 5, 10 या 15 लोग असाइन किए जाते हैं, उनको इंश्योर करना कि वो आराम से सेटल हो जाए, इंटीग्रेट हो जाए, उसके बदले में उसको पैसे मिलते हैं। तो आपका जो ट्यूटर होगा आपने उससे पूछना है कि जी मैं इस तारीख को आ रहा हूँ, ये मेरा प्लान है, मैं कहाँ से आऊंगा, मेरा मुझे कहाँ से पिकअप हो सकता है, नहीं हो सकता, आप मुझे कहाँ मिलेंगे, ये सारे क्वेश्चन के आंसर एक बंदा देगा ट्यूटर, तो उसका सर खाना आपने पहले हफ्ते में। जी बिल्कुल, उस चीज को यूनिवर्सिटी उनको पे करती है, उनको हायर किया होता है, और उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ यूनिवर्सिटी तक पहुंचाने तक नहीं होती, बल्कि उसके बाद अगर आपको जो यहाँ पे जो लोकल रजिस्ट्रेशन करवानी है आपने, आपने बैंक अकाउंट खुलवाना है, आपने लोकल दूसरे लोगों से आपने इंटरेक्ट करना है, आपने थोड़ा बहुत पता मार्केट्स कहाँ पे हैं, कहाँ से आपको ग्रोसरी करनी है, ये सारी चीजें भी वही बता वही बताता है। बेसिकली जो शुरू के मिसाइल हैं, हाँ जी, जो आपके एक हफ्ता दो हफ्ते जब तक आप सेटल इन नहीं होते उसमें वो आपका एक मेंटोर होता है, वो आपको गाइड करता है। फेयर इनफ, जब भी यूनिवर्सिटी की जब एकेडमिक ईयर स्टार्ट होता है तो पहले जो 2 वीक होते हैं वो उनको हम कहते हैं ओरिएंटेशन वीक। उसमें ओरिएंटेशन वीक में कोई स्टडीज नहीं होती, कोई उसमें लेक्चर्स नहीं होते, टीचर्स का बिल्कुल आपको टीचर्स देखने नजर भी नहीं आएंगे, देखने को भी नहीं मिलेंगे। तो सर टीचर कहाँ होते हैं? हमारे लिए वो बड़ा जो है अच्छा टाइम होता है, वो रेस्टिंग टाइम होता है हमारा, और हम प्रिपेयर कर रहे होते हैं ना अपने कोर्सेज वगैरह उस टाइम पे। तो उस टाइम पे स्टूडेंट्स दूसरे स्टूडेंट्स के साथ मिलकर, स्टूडेंट यूनियन है वो बड़ी एक्टिव होती है, स्टूडेंट यूनियन, उनको भी मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ नए स्टूडेंट्स को कि आप उसमें एक्टिव पार्ट प्ले, उनके साथ मिलें, उनसे बात करें, उनके क्योंकि आप स्टूडेंट यूनियन फी पे करते हैं एनीवे, हर स्टूडेंट ही यहाँ पे जब आता है उसने रजिस्ट्रेशन जब करवानी है, एनरोलमेंट करवानी है, तो स्टूडेंट यूनियन की एक नॉमिनल सी फी होती है, वो अपने पे हर स्टूडेंट ही करनी। ओके, तो जब आप वो पे करते हैं दैट मींस यू हैव बिकम अ मेंबर ऑफ दैट यूनियन, स्टूडेंट यूनियन। तो जब आप मेंबर बन गए हैं तो आप यू हैव राइट टू यूज ऑल द सर्विसेज, के वो जो स्टूडेंट यूनियन जो भी चीजें उनके उनके यहाँ पे बड़े अच्छे उन्होंने अपने सेटअप बनाए होते हैं, कमरे होते हैं, वहाँ पे आप जाकर बैठ सकते हैं, रिलैक्स करें, उनके साथ बात करें जाके, कॉमन एरियाज होते हैं। हाँ, जो लोकल ज्यादातर जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के साथ ये बात होती है कि उनको चीजों का पता नहीं होता, तो वो फिर लोकल स्टूडेंट से बात करें वहाँ पे जाकर। ओके, और ये करना चाहिए, और ये एक अच्छा पॉइंट भी है कि आप लोकल स्टूडेंट के साथ मिंगल अप हो सकते हैं। जी, यू गेट टू नो चीजों का, अगर आप सिटी वैसे जाना घूमने फिरने रादर देन यू गो विद लोकल पर्सन, तो आपके लिए ज्यादा ईजी हो जाएगा वो। तो गाइज, स्टूडेंट यूनियन जो है उसकी फी आपने पे तो करनी करनी है, तो रादर के उसके बेनिफिट्स भी लें, स्टूडेंट यूनियन ऑफिस में जाके बैठे, उनकी कॉमन प्लेस में जाके बैठे, और वहां से आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन भी मिल सकती है, बस रूट्स वगैरह उसकी पंपलेट्स और बुकलेट्स बनाए होते हैं उन्होंने। जी बिल्कुल, कितनी बसेज आती हैं, तो वो सब आपको वहां से गाइडेंस मिल सकती है। अभी आपने रूल्स एंड रेगुलेशंस की जो बात की है ना, आई थिंक दिस वाज द होल आइडिया बिहाइंड दिस
डिस्कशन टुडे या तो उसमें ये होता है कि एक तो ये बात आप बहुत सारे लोगों को ये बात बड़ी क्लियर हो जानी चाहिए कि फिनलैंड की ऑफिशियल लैंग्वेज है फिनिश और इनकी सेकंड ऑफिशियल लैंग्वेज है स्वीडिश, विच मींस कि इनके जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस और लॉज होंगे ना वो सिर्फ इन दो लैंग्वेजेस में होंगे, जब ये इंग्लिश वाला वर्जन पढ़ते हैं तो उसमें अंदर बाज़ुकात ना कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है अगर आप ट्रांसलेशन इंग्लिश में पढ़ेंगे ना किसी भी लॉ की, इसी तरह हर यूनिवर्सिटी का ना एक लॉ है, यूनिवर्सिटी का एक रेगुलेशंस है, डिग्री रेगुलेशंस के नाम से हम उसको एक्ट यानी उसको एक रेगुलेशंस लाइक ए डॉक्यूमेंट होता है, वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो होता है वो फिनिश में होता है, ओके उसको फिर वो अनऑफिशियल ट्रांसलेशन करके वो स्टूडेंट्स के लिए अनऑफिशियल होती है. गाइस, इंग्लिश इज अनऑफिशियल. अनऑफिशियल क्योंकि इंग्लिश इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है. इवन के कोई भी एक्ट भी है, एलियंस एक्ट है या इवन टैक्सेशन लॉज भी हैं, जितने भी तो हैं इंग्लिश में नहीं मिलेगा, वो सब इन्होंने ट्रांसलेट किए होते हैं और उसके ऊपर उन्होंने डिस्क्लेमर लगाया होता है कि इन केस ऑफ ए कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द ट्रांसलेशंस द फिनिश वन विल होल्ड. तो इसलिए ये भी चीजें हैं कि कुछ लोग जो हैं वो हमारे जब हम पढ़ते हैं कुछ लॉज को तो हम बहुत सारी चीजें ऐसी भी होती हैं जो हम उसको मिस इंटरप्रेट कर देते हैं. ऐसा कोई केस हुआ है आपके नॉलेज में है कि किसने वहां से कुछ चीज ले ली और उसके ऊपर कोई कॉन्फ्लिक्ट खड़ा कर दिया? हां, कुछ होते हैं, हो जाते हैं, हुए हैं ऐसे केस भी ना कि वो मसलन रूल्स एंड रेगुलेशंस में चूंकि इंग्लिश में कुछ लिखा हुआ था तो उसको शायद उन्होंने ट्रांसलेट करते हुए, क्योंकि जो ट्रांसलेटर आया उसने तो वो एरर भी हो सकता है कुछ, उसने चीज कुछ किसी जगह पे यस लिखना था उसने नो लिख दिया या कुछ नॉट Not उसने लिखना था, not नहीं लिखा. फिनिश वैसे भी नहीं मिलती किसी ज़बान के साथ, इस वेरी डिफरेंट लैंग्वेज. वो ऐसे है कि हमेशा जो है वो अगर इन केस के अगर आप क्लैरिफाई करना चाहते हैं किसी चीज को तो आप हमेशा किसी फिनिश कोलीग से या फिनिश दोस्त से या किसी फिनिश बंदे से उसको वो फिनिश क्रॉस चेक करवा लें, फिनिश चेक करवा लें क्या ये इसमें जो लिखा हुआ है ये यही लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ. परफेक्ट. दैट्स अ वेरी वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन. द लैंग्वेज इन फिनलैंड इज फिनिश. The second language is Swedish, so all the laws will be in Finnish and Swedish. Exactly. If you get something in English, it is unofficial, so it's not binding. अगर कहीं conflict आएगा, तो वो जो Finnish में लिखा हुआ law है, वो ही hold होगा. ये ऐसा ही है. ये हमें ख्याल करना चाहिए. वो चीजें ख्याल थोड़ी बहुत ये होती हैं कि आप बाज़ुकात कोई rules लिखे होते हैं किसी जगह के ऊपर, आपको university में आप आए हैं तो आपको let's say कहते हैं ये आपने ये personal study plan का ये तरीकेकार है या ये है, इसके पीछे ये कुछ regulations हैं ये वाली, तो इंग्लिश में लिखी होंगी अमूमन. तो अगर तो वो बड़ी क्लियर है फिर तो कोई मसला नहीं है. वो तो अमूमन जनरली उनमें कोई बहुत ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट होता नहीं है. ओके. लेकिन आपकी अंडरस्टैंडिंग में बात हो सकता है कि बाज़ का कोई कॉन्फ्लिक्ट ऐसा आ जाए, तो वो इसलिए फिर वो ये कहते हैं कि आप फिनिश वाला जो है ना उसको, और उसके लिए गाइस आपको फिनिश सीखनी पड़ेगी, विच इज अनदर टास्क. इस पर फिर कभी बात करेंगे, वो मैं आपको बड़ा अच्छा बताऊंगा कैसे सीखनी है कैसे नहीं सीखनी. आज जो हमारा टॉपिक था वो था कि रूल्स एंड रेगुलेशन ऑफ स्टडीज इन फिनलैंड, कि फिनलैंड में आके स्टडीज कैसे करनी है. उसमें हमने काफी सारे छोटे छोटे माइनर टॉपिक्स जो है उस पर बात की है, छोटी छोटी चीजों पर बात की है, और मेरी कोशिश होगी कि सारा कुछ आपको इकट्ठा एक पैकेज में ना दिया जाए, इसको हम ब्रेक करके छोटी छोटी वीडियोज में बना के ताकि आप इसको डाइजेस्ट कर सकें. मकसद ये नहीं है कि मैं कितना देर बोल सकता हूँ, सर के पास कितनी इन्फॉर्मेशन है. मकसद ये है कि आपके वो काम आए ताकि आप वो गलतियां ना करें. सीख लेना चाहिए अगर कोई आपको बता रहा हो, ये मैंने सीखा अपने बड़ों से. तो हम कोशिश करेंगे कि ये सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाएं और इसको प्रेजेंट करें, और इसके अलावा दूसरे टॉपिक पर भी इंशाल्लाह बात करेंगे. ऑलराइट सर, सो थैंक यू फॉर योर टाइम. आज के लिए इतना ही काफी है, और फिर हम जो फर्दर टॉपिक्स हैं जो कि अभी डेवलप होते जा रहे हैं, बातों से बात निकलती जा रही है, इसको हम फिर आगे लेके चलेंगे इंशाल्लाह फिर किसी पॉडकास्ट में या डिस्कशन में. अब मैं इसको पॉडकास्ट भी नहीं कहना चाहता, बेसिकली एक डिस्कशन है हमारी. जी बिल्कुल. तो इसको हम लेकर ओपन डिस्कशन है. हाँ. मेरा ख्याल है कि अगर कोई आपके सवाल हों किसी स्टूडेंट्स के भी, ऐसे दूसरे लोगों के या आपके आपके व्यूअर्स के, बहुत सारे होंगे सर. यू कैन राइट इन द कमेंट्स, आप मुझे बता दीजिएगा, आई ट्राई टू गेट आंसर फॉर यू. अब इस जुमले को गौर से सुन लें, मैं कोई हरफत मौला नहीं हूं कि मुझे सारा कुछ ही पता होगा. आई ट्राई टू फाइंड आंसर्स फॉर यू. समटाइम अगर मुझे आंसर नहीं पता तो आई कैन से सॉरी. ना सुनना भी सीख लें, जो कि हमने सीखा ही नहीं आज तक. तो मैं ये कह दूंगा कि मुझे इसका नहीं पता, बट आई विल फाइंड द राइट पर्सन फॉर यू हु कैन गिव यू आंसर. थैंक यू फॉर योर टाइम, कीप वॉचिंग, और आई एम नॉट गोना से सब्सक्राइब द चैनल. अगर कॉन्टेंट अच्छा लगेगा तो खुद ही कर लीजिएगा. टेक केयर, बाय बाय.